अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू इंडियन किचन 6M। आज मैं आपको काढ़े की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी। काढ़े कई तरीके के होते हैं। आज मैं आपको बीमारी को दूर भगाने और हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने का काढ़ा बनाना सिखाऊंगी। इसकी सामग्री हमारी रसोई में ही आसानी से मिल जाती है। ये पीने से न केवल इम्यूनिटी में सुधार लाने की मदद करता है बल्कि आपकी त्वचा को भी बेहतर करता है। तो चलिए इसको बनाने का तरीका और इसके सारे इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। सबसे पहले तुलसी के पत्ते लीजिए थोड़े से, और 1 टीस्पून मेथी के दाने, 4 से 5 लौंग, 4 इलायची, थोड़ी सी दालचीनी, 1 टीस्पून कलौंजी और 1 टीस्पून अजवाइन, थोड़ा सा गुड़, 1 टीस्पून नींबू का रस, आधा टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून काली मिर्च, साबुत काली मिर्च लीजिए, थोड़ी सी अदरक, 1 इंच अदरक लीजिए, 1 टीस्पून जीरा, और 250 ml पानी लेना है। एक भगोने लेकर उसमें 1 गिलास पानी डाल दीजिए। पानी गर्म होने पर सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे और इसको अच्छे से बॉईल कर लेना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस काढ़े को पीने से हमारे शरीर में इम्यूनिटी काफी स्ट्रांग होती है। इसके अलावा बहुत ही सारे बेनिफिट्स बताए गए हैं जिनसे हम अपने स्वास्थ्य को अच्छा कर सकते हैं। हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो हम कोरोना वायरस कोविड-19 से आसानी से अपना बचाव कर सकते हैं। यह काढ़ा एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है जो कि हमको कोल्ड, कॉफ, फीवर, स्नीजिंग से बचाएगा। और ये बनाना बहुत ही आसान है। इसमें थोड़ा सा चुटकी नमक भी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब भी मौसम बदलता है, यहाँ खांसी, सर्दी, बुखार, मौसम, बीमारियों काफी लोग आ जाते हैं। इन सब से बचने के लिए इस काढ़े का इस्तेमाल करिए। और इसमें 1 टेबलस्पून नींबू का रस डाल दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही झटपट बन जाएगा। इसे 1 गिलास पानी, आधी गिलास पानी तक होनी चाहिए। तब तक इसको अच्छे से पका लें। ये अच्छे से पक जाने के बाद इसको 5 मिनट तक इसको ऐसे ही इस सारे इंग्रेडिएंट्स में पानी को ऐसे ही रख देना है। फिर से थोड़ा सा गुनगुना कर लेकर कुछ इस तरह छान लीजिए ताकि जितने भी इस इंग्रेडिएंट्स का जो भी जूस रहेगा इसमें रहेगा। इसलिए इसको 5 मिनट तक ढक कर रखना चाहिए जिससे हमारे इंग्रेडिएंट्स का जो भी जूस रहेगा रिलीज होगा। और देखिए इसको सर्विंग में निकाल लेंगे 1 कप में डालकर। ये बहुत ही अच्छा काढ़ा है। बच्चे हो या बड़े बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे आपको बहुत ही फायदा होगा। अगर आपके छाती में कफ जम जाए या जुकाम, खांसी हो जाए तो इस काढ़े को बनाकर पीजिए। ये बहुत ही हेल्दी है और इसको बनाकर पीने से आपको बहुत ही फायदा होगा और हमें जो भी लंग्स इन्फेक्शन होगा वो भी इससे दूर होगा। इंशाल्लाह आप घर पर ट्राई कर देखिए। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकन भी दबाना मत भूलिए ताकि आपको मेरे रेसिपीज के न्यू नोटिफिकेशन आ सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल। अल्लाह हाफिज़।